हेलो माय यूट्यूब फैमिली, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल लिबास लाइफ बाय खुशी पर। आज मैंने ढोकला बनाने का प्रयास किया था, जिसमें पहले बार में मैं फ़ेल हो गई और इतना बेकार ढोकला बना कि मैंने उसकी वीडियो भी नहीं बनाई और उसको डस्टबिन में फेंक दिया। एंड सेकेंड टाइम जब मैंने ट्राई किया तो मेरा ढोकला इतना टेस्टी बना और स्पॉन्जी बना। फर्स्ट टाइम ही मैं हार मान ली थी, तो शायद मैं इतना अच्छा ढोकला नहीं बना पाती, और जो कि दिखने में भी टेस्टी है और खाने में भी टेस्टी। और मेरे भाई ने सारा ही ख़त्म कर दिया एक बार में, मुझे तो चखने को भी नहीं मिला।